चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और जुड़ जाइए हमारे आईटी गुरु एजुकेशन की दुनिया से। सो वेलकम बैक फ्रेंड्स टू आईटी गुरु, माय शिवम। और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं दोस्तों फिल्मोरा 9 में हम दोस्तों ई को कैसे क्रिएट करते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक व्यूअर ने पूछा कि दोस्तों हम दोस्तों फिल्मोरा 9 में ई को कैसे क्रिएट करते हैं किसी भी ऑडियो की। तो इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा दोस्तों और पूरी तरीके से आपको जानकारी दूंगा कि दोस्तों हम फिल्मोरा 9 में ऑडियो का ई को जो इफेक्ट है वो कैसे क्रिएट करते हैं ताकि दोस्तों एक अच्छा सा साउंड लुक हमारा बने। तो दोस्तों वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा और इस वीडियो में पूरी तरीके से आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तों ये सब चीज़ें जो है वो कैसे काम करेंगी और दोस्तों आपको साउंड इफेक्ट ये दोस्तों कैसे क्रिएट करना है इसी वीडियो में। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों फिल्मोरा 9 में दोस्तों इको को क्रिएट करने के लिए हमें चाहिए सिंपली एक मीडिया जो कि हमारे पास होनी चाहिए दोस्तों। और मेरे पास एक यहाँ पे मीडिया है जो कि मैंने पहले शूट किया था और ये मीडिया जो है इस पे मैं इको साउंड इफेक्ट डालूंगा दोस्तों और मैनुअली क्रिएट करके दिखाऊंगा दोस्तों कि आप दोस्तों फिल्मोरा 9 में आप मैनुअल तरीके से इको का इफेक्ट जो है वो कैसे दे सकते हैं। तो सिंपली दोस्तों हमें क्या करना है, सबसे पहले ये जो फाइल है इसको ले लेंगे हम अपने टाइमलाइन में। तो सिंपली हम टाइमलाइन 1 में इसको इंपोर्ट कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे हम जो भी हमारा सीक्वेंस है उसको हम यहाँ पे अरेंज कर लेंगे। तो ये जो शूट हुई थी 30 FPS पे हुई थी, तो आप जैसा भी करना चाहें आप ले सकते हैं। तो मैं इसको 30 पे रख देता हूँ, ठीक है। और ये हमारी कंप्लीट आ गई, ठीक है। ये मैंने ग्रीन कर्टेन पे शूट किया था। तो यहाँ पे जो चीज़ें हैं अभी आपके सामने हैं और इस पर मैं थोड़ा सा भी कर लेता हूँ चेंजेस, यानी जो जिस पार्ट को हमें इको देना है वो पार्ट मैं स्प्लिट कर लेता हूँ, ठीक है, यानी कट कर लेता हूँ उतना। तो तब तक वेट कीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने जो अपनी मीडिया है वो कर ली है स्प्लिट और अभी यहाँ पे हमारे सामने वही पार्ट है जिसमें हमें इको देना है दोस्तों। तो यहाँ पे हमारे पास नीचे ऑडियो है। तो सबसे पहले जो चीज़ हमें करनी है वो है यहाँ पे दोस्तों ऑडियो को करना है डिटैच। तो सिंपली हम राइट क्लिक करके यहाँ पे हम डिटैच ऑडियो पे क्लिक करेंगे और हमारी जो ऑडियो है वो हमारी दूसरी लेयर में, ठीक है, यानी दूसरे ट्रैक में ये इंपोर्ट हो जाएगी अपने आप, ठीक है, वीडियो के अकॉर्डिंग, ठीक। तो अब सिंपली हमें क्या करना है दोस्तों, इस ऑडियो पे ही काम करना है, ठीक है। तो ऑडियो पे काम करने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले इको का यूज़ करने के लिए दोस्तों, तो सिंपली हम दोस्तों क्या करेंगे, सबसे पहले हमें जिस साउंड का जो इको है वो हमें लेना है। तो सिंपली जैसे यहाँ पे ये वीडियो है, मैं प्ले करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये हमारा जो इको ये हमारा जो साउंड है यही हमारा दोस्तों इको बनेगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, सिंपली एक यहाँ पे स्प्लिट लगा देते हैं, ठीक है। और स्प्लिट लगाने के बाद हम यहाँ पे दोस्तों ये जो हमारा जो साउंड है इसको हम कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। तो Ctrl+C से हम कॉपी करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे हम बाहर आके एक बार पेस्ट कर लेंगे, ठीक है। और पेस्ट करने के बाद अब इस मीडिया को हम ड्रैग करके नीचे वाली टाइमलाइन में ले जाएंगे क्योंकि जो हमारी ऑडियो की जो ट्रैक्स हैं वो हमेशा नीचे हमारे आती हैं, ठीक है। तो एक हम यहाँ पे ऑडियो डाल देंगे, ठीक है। सिंपली ऐसे दोस्तों हमें और पार्ट्स ले लेने हैं, ठीक है। तो हम और ले लेंगे, ठीक है, और यहाँ पे हम डालते चले जाएंगे, ठीक है। सबको पहले हमें नीचे कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अराउंड 5 बार कॉपी इसको कर लेता हूँ, ठीक है। बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बता रहा हूँ, कोई कंफ्यूजन नहीं होने वाली है। पूरा वीडियो आप एंड तक देखिएगा, ठीक है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, इको को क्रिएट करने के लिए बहुत ही सिंपल आइडिया है दोस्तों, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग भी नहीं है, एकदम इजी टू यूज़ है दोस्तों और आप इको बड़े आराम से दोस्तों फिल्मोरा 9 में क्रिएट कर पाएंगे। तो सिंपली आपको क्या करना है, इस ऑडियो को लेके और हम थोड़ा जो टाइमलाइन है दोस्तों वो अपना कर लेते हैं जूम, ताकि दोस्तों हमें जो वेवफॉर्म्स हैं वो हमें सही से दिख जाएँ। तो यहाँ पे मैंने इतना कर लिया है और अभी देखिए हमारी जो यहाँ पे ट्रैक 1 है इसमें जो ऑडियो है ये तो हमारी एज इट इज़ रहेगी जैसे है। सेकेंड वाली जो ट्रैक्स है उसको थोड़ा सा हम हल्का जो है आगे की तरफ मूव करेंगे, ठीक है। तो सपोज मैं इतना मूव कर ले रहा हूँ, ठीक है, इसको हम यहाँ तक मूव कर लेंगे, ठीक है। तो इस क्रिएट हमको करना है, इसलिए दोस्तों आप फ्रीली अपनी जो है आप मेरे हिसाब से मत करिएगा, ठीक है। आप जहाँ तक आपको जो साउंड इफेक्ट है आपको पसंद आए वहाँ तक आप ऐसे ही दोस्तों क्रिएट करिएगा। तो यहाँ पे मैं अभी आपको सिखा रहा हूँ कि आपको कैसे करना है, ठीक है। तो इसलिए मैं जैसे जैसे कर रहा हूँ आप अपनी क्लिप के साथ मत करिए क्योंकि पता नहीं आपने क्या बोला है और आप किस चीज़ का इको दे रहे हैं तो वो डिसबैलेंस हो जाएगा। तो आप इसका ध्यान रखिए दोस्तों और हम ये सभी चीज़ें बराबर कर लेंगे, ठीक है। यानी हमको थोड़ा थोड़ा गैपिंग करके ऐसे आगे दे देना है, ठीक है। तो यानी हमने यहाँ पे 10 सेकंड से शुरू कर लिया, यहाँ पे हमने 20 सेकंड से कर लिया, यहाँ पे हमारा सीधे ऐसे हम करते चले जाएं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे एक बार देखते हैं दोस्तों प्ले करके, तो कुछ देखते हैं इको आपको जरूर सुनने को मिलेगा। प्ले करते हैं।
तो अभी आप देखिए यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें जो हैं बड़ी फास्ट हो रही हैं, ठीक है। तो इनको सही करने के लिए हम थोड़ा सा इसको और आगे कर लेंगे, थोड़ा सा इसको आगे कर लेंगे दोस्तों, और थोड़ा सा इसको आगे कर लेंगे, ठीक है, और थोड़ा सा इसको आगे कर लेंगे, ठीक है। वैसे हमें लग रहा है कि दोस्तों हमारी जो ये ट्रैक 4 है दोस्तों, इतने में काम हो जाएगा, ट्रैक 5 का हमें कोई काम नहीं है। तो अभी 1 मिनट के लिए हम इसको दोस्तों म्यूट करके देख लेते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसको म्यूट कर देते हैं, यानी हमारी जो ट्रैक 5 है वो अभी म्यूट है। तो अब हम इसको देखते हैं दोस्तों। तो अभी आप देख सकते हैं कि दोस्तों हमने जो क्रिएट किया यहाँ पे थोड़ा सा डिले हो गया, ठीक है। तो इसको हम और जरा यहाँ पे पास कर लेंगे। तो आप ऐसे जो है दोस्तों एडजस्ट करते रहिए जब तक कि आपको लगे ना कि हाँ जो मैंने इको दिया है वो एकदम बहुत अच्छे तरीके से आपकी वीडियो में आ रहा है, ठीक है। तो आप तब तक इसको करते रहिए, ठीक है। तो एक बार मैं और प्ले करके देख ले रहा हूँ, ठीक है। लेकिन अभी यहाँ पे एक चीज़ क्या कमी खल रही है, क्योंकि हमारी जो आवाज़ है वो प्रॉपर बहुत तेज़ है, ठीक है। तो इको में क्या होता है दोस्तों कि आपकी जो आवाज़ है धीरे धीरे रिड्यूस होती रहती है। तो वो हम कैसे करेंगे दोस्तों, उसका भी हम यहाँ पे यूज़ देख लेते हैं। तो हम जैसे यहाँ पे जो सेकंड वाली है इसको थोड़ा सा हम यहाँ पे जो इसका डेसिबल है वो थोड़ा सा कम कर देंगे, ठीक है। तो हम सिंपली यहाँ से भी जो ये आपको लाइन दिख रही है यहाँ से भी हम ऊपर नीचे करके और इसको हम एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। इस लाइन को ऊपर नीचे मूव करके हम जो साउंड का जो वॉल्यूम है वो कम कर सकते हैं। लेकिन आपको अगर ये तरीका दोस्तों नहीं यूज करना तो मैं आपको ऐसे बता रहा हूँ, सिंपली आपको इस पर डबल क्लिक करना है और आप आ जाएंगे दोस्तों इस साउंड एडिटर में। तो यहाँ पे आप यहाँ से इसको पकड़ के और ये कम कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा इसको माइनस कर देंगे। तो यहाँ पे मैं सपोज इसको 4.70 कर लेता हूँ और इसके बाद है यहाँ पे हमारा दूसरा, तो दूसरे वाले को भी मैं कर लेता हूँ, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे वेव फॉर्म जो है वो हमारी कम हो रही है। तो हमें ध्यान रहे कि दोस्तों जो पहली वाली है, ठीक है, जो हमारी ओरिजिनल ऑडियो है उससे हमें नीचे करना है, ठीक है, और फिर उससे करना है, यानी डिसेंडिंग ऑर्डर में सभी चीज़ें हमें सेट करनी है, यानी सभी ऑडियोज़, ठीक है, यानी बड़े से छोटे की तरफ। तो यानी जो वेव फॉर्म हमें ज़्यादा हाईलाइट हो रही है तो दूसरी वाली जो हमारी ट्रैक है उसमें जो हमारी ऑडियो पड़ी हुई है उसका जो ऑडियो है वो उससे थोड़ी कम रहे, फिर उससे थोड़ी कम रहे, ठीक है। तो अभी मैं ऐसे ही सारी चीज़ें एडजस्ट कर ले रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए ये दूसरी हमारी मीडिया है, ट्रैक है, और इसको भी हम थोड़ा और कम कर लें। तो पिछले वाले में मैंने क्या रखा था -7, ठीक है। तो अब हम इसको डिक्रीज करके ले जाएंगे दोस्तों लगभग यहाँ पे 15, ठीक है। और फिर इसमें जो लास्ट वाले में है दोस्तों, तो हम चाहें तो इसको रखें या ना रखें, एक बार रख के देख लेते हैं, शायद कुछ अच्छा फील आ जाए। तो इसके बाद हम यहाँ पे कर लेंगे इसको बहुत ही थोड़ा, ठीक है, यानी एकदम कम, ठीक है, मतलब थोड़ा रखना है, ऐसा लगे कि आवाज़ आए, ठीक है। और उसके बाद आप इसको हम प्ले करके देखते हैं। तो अभी आपने देखा दोस्तों कि एक बहुत ही अच्छा दोस्तों जो साउंड इको है वो क्रिएट हुआ मैनुअल तरीके से। तो ये दोस्तों एक मैनुअल तरीका था क्रिएट करने का, और बहुत सारी चीज़ें होती हैं दोस्तों फिल्मोरा 9 में, यानी आपको अगर बहुत सारे प्रीसेट अगर आपको ऑनलाइन मिल जाते हैं तो आपकी ये काम थोड़ा आसानी बना देते हैं। लेकिन दोस्तों जो मैनुअल तरीका रहता है दोस्तों इको बनाने में बहुत हेल्प करता है दोस्तों, और ये तरीका दोस्तों बहुत बढ़िया है अगर आपको क्रिएट करना है इको अपनी वीडियोज़ के लिए। एक बार हम दोस्तों पूरी वीडियो जो है वो सुन के देख लेते हैं कि कैसा ओवरऑल लगता है, ठीक है। तो शुरू से प्ले करते हैं इस वीडियो को। क्या बोला, हम बिकाऊ हैं? तो अभी देखा आपने कि ये बहुत ही अच्छा दोस्तों लुक जो है वो हमारा साउंड इफेक्ट का क्रिएट हुआ। तो आप ऐसे ही बना सकते हैं दोस्तों बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स। आई होप दोस्तों की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी और आपका जो दोस्तों इको वाला इफेक्ट है वो क्रिएट हो गया होगा इसी फिल्मोरा 9 से। तो यार अगर वीडियो पसंद आई हो तो मेक श्योर कि यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक और शेयर तो जरूर कर दीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लाता रहता हूँ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।